वो तो बाद में दोबारा बताओ। देखा चल लगाए हैं वो कट मारेंगे पहले जो कड़ा कोट इसकी सीबीआई इंक्वायरी जांच कर लो जी, अगर पॉसिबल है तो। सीएम साहब तो मिलो जी और सीबीआई इंक्वायरी उठा दे इसको। है ना, डीजीपी साहब से बात करी थी इस मामले में, धरने पे मैं तो डीजीपी साहब से मेरी बात हुई थी। सोमवार को चंडीगढ़ जा रहा हूँ, तो इस मामले में चाहे मुझे डीजीपी साहब से मिलके और फिर मुझे चाहे सीएम साहब से मिलना पड़े, जब तक हमारा गांव संतुष्ट नहीं होगा ना, और हमारी जब तक हमारा इलाका संतुष्ट नहीं होगा, तब तक इस मामले को हम पीछे नहीं छोड़ेंगे। संतुष्ट तो बिल्कुल नहीं जी, आपने बिल्कुल पता है मुझे, छुटा दिया इसका मतलब उसके साथ और भी मिलेंगे। वो छुटाने वाला कौन था? तो इसको 5 तारीख को गिरफ्तार किया गया इस लड़के को, कोई तो छुटा के लिया जिम्मेवार आदमी, उसको पता था इसके बारे में। फिर तो क्योंकि यूँ तो विशेष और बैर का कौन होगा जमानत, फिर उनकी तो जांच होनी चाहिए, इसलिए सीबीआई इस मामले में छुड़वाया उसको। जो पहला मर्डर था इसमें उठा लिया था जिसको, इसकी फुटेज भी दी गई। किसी की उठाना में और छुड़ाने में बहुत फर्क होता है। जब उठाया गया तो मतलब पूछताछ के लिए उठाया गया, पूछताछ के लिए इस मामले में भी बहुत सारे लोगों को उठाया गया, सबको छोड़ा जाता है, ठीक है, उठाने का बहुत फर्क है। कोई मामला दर्ज हो, जमानत विधायक जी, अगर गहनता से पूछताछ होती तो क्या ये दूसरा मर्डर? बिल्कुल नहीं होता। अगर गहनता से होती जांच या पहले कार्रवाई, जो जयवीर जी के मामले में पहले इस तरीके से कार्रवाई चलती, तो कृष्णा जी की नहीं होती। ये तो सब कह रहे हैं, पूरा इलाका इस बात थोड़ी देर में कटने लग रहे हैं कि भाई ये जो मामला है, अगर जयवीर जी के मामले में पुलिस अपनी मुस्तैदी बरतती तो ये दूसरी वारदात नहीं होती। लेकिन पुलिस का ये कहना है कि हम किसी एंगल पे काम कर रहे थे, दूसरे एंगल के ऊपर, तो इसलिए हम लेट हो गए। लेकिन अब जब इसको किया, दोनों को उनको पकड़ा गया है, जो सारी प्रोसेस, अब जो प्रोसेस है वो उस प्रोसेस में ढिलाई बरती जा रही है, उससे हम संतुष्ट नहीं। नारनौल के विधायक जो है जस्सी पेटवाड़, वो फिलहाल मौके पर पहुंच चुके हैं। क्या कुछ कहेंगे इस बारे में, फिलहाल बातचीत कर लेते हैं। तीन बार इसके अंदर उसमें भी वो भी कभी पीछे कभी आगे, इस तरह से लग रहा है, ये गुमराह कर रहा है। कोई चीज भगवा के देखेंगे, उसका वजन का तो नहीं पता, उसमें कितना वजन था, आप बगा रहे इसमें कितना वजन है। और वजन से ही टली होगा चीजें, तो वजन से ही और उसके आकार से भी टली होगा। आकार को गोल है वो चीज अलग जाएगी, जो लंबी है वो अलग जाएगी। अरे दिशा भी चेंज करे, कोई न बगावर कोई डीएसपी साहब कौन इंस्पेक्टर है? आइयो ले बोलो। विधायक जी असल में बात की है, हमें उसकी जो इंक्वायरी है उससे संतुष्ट हाँ, एक बार इधर आ जाओ। कहाँ थे? निकल गए बुला एक बार विधायक जी बोल रहे हैं। पेटवाड़ बोल रहा हूँ जी, एक बार आओ, निकलो मत, एक बार नमस्कार जी, आओ एक बार। एमएलए जी, ये जो परिवार है, पीड़ित परिवार भी खड़ा है, गांव के सरपंच मौजूद है, ये बार बार ये कह रहे हैं कि हम कार्रवाई से संतुष्ट नहीं है। तो देखो लंबा चल गया, काम भी संतुष्ट नहीं है, तो क्या कुछ कहना चाहोगे पुलिस प्रशासन के लिए? भाई, जब प्रशासन का काम है संतुष्टि करना, केवल एक सिर्फ क्रिमिनल को पकड़ने से काम पूरा नहीं हो जाता। क्रिमिनल ने किस सोच पे किया है, उसको किसी ने बहकाया है, किसी ने उकसाया है, उसके पीछे पूरी की पूरी जो उसकी मानसिकता थी, उस मानसिकता की जो बात है, वो मानसिकता क्या थी उसके पीछे, सारा सिस्टम उस पूरा जब होना चाहिए था, जिसमें काफी समय लग गया। पुलिस को गांव ने
पूरे खाप की मैं बात करूं, चाहे इलाके की बात करूं, सभी लोगों ने समय दिया। पुलिस ने क्रिमिनल को समय से पकड़ा भी, लेकिन उसके पीछे बहुत सारी चीजें अभी अधूरी हैं कि वो इस बीच घर रहा तो क्या उनके घर वालों को पता था कि भी ये इतना बड़ा क्राइम करके घर बैठा है, या उसके पीछे उसको उकसाने वाले कौन हैं? एक 19 साल का लड़का इतने बड़ा गांव के अंदर, जहाँ एक गांव को एक भाईचारे की एक मिसाल के रूप में जाना जाता है हर गांव को, और ये हमारा इलाका तो भाईचारे के साथ खड़े रहने वाला इलाका। तो ग्रामीणों ने बताया विधायक जी यहाँ पे एक उसके साथ छोटा बच्चा और है, तो वही सारी चीजें हैं। अभी हथियार बरामद नहीं हुए, जिन हथियारों से उसने वो किया है। हर रोज एक जो लिपापोती की जा रही है, उससे ना गांव संतुष्ट, ना हम संतुष्ट, कोई संतुष्ट नहीं है। और प्रशासन के सामने गांव के युवाओं को बिना सेफ्टी के जोड़ के अंदर उतारा जा रहा है, जबकि इसके अंदर सांप है, जहरीले। बिल्कुल, ये अभी बात करेंगे प्रशासन से। और अभी हम गांव के चाहे प्रशासन से बात की इसके इसमें बाद तैराक भी आए, जब पहले की जब बात थी तो चाहे तैराक भी इसमें आए, पूरी सेफ्टी के साथ अंदर जाना चाहिए। दूसरा, एक गांव के युवाओं का तो चलो एक सहयोग का काम तो प्रशासन का है, और अच्छे तरीके से क्रिमिनल से पूछा जाए कि भाई उसने हथियार डाले कहाँ है, या तो वो गांव को गुमराह करने का काम कर रहा है, प्रशासन को गुमराह करने का काम कर रहा है। और इसमें जो शुरुआती दौर था कार्रवाई का, उसमें संतुष्टि ये थी कि भी पुलिस ने, चलो वैसे तो 10 दिन 12 दिन का जो गैप मिला जयवीर जी की और कृष्णा जी की हत्या के बीच में, वो और अगर वो कृष्णा जी की नहीं होती हत्या, अगर उसको समय से पकड़ा जाता, लेकिन पुलिस का कहना है कि बहुत सारे एंगल से हम जांच कर रहे थे और किसी निर्दोष को सजा ना हो जाए, इस तरीके से हमें थोड़ा सा समय लग गया। लेकिन जो शुरुआती कृष्णा जी की हत्या के बाद जो शुरुआती दौर था प्रशासन की कार्रवाई का, उससे लगभग लग रहा था कि भी पुलिस अपनी काम ठीक कर रही है। लेकिन अब जो पिछले 10 दिन से जो है, जो एक सिस्टम जो चल रहा है, ना हथियार बरामद किए जा रहे, ना कोई दूसरा व्यक्ति बरामद किया गया है, इसे लेकर पूरे इलाके में भी रोष है। और मेरी पहले भी जब इस मामले में गांव में धरना था, डीजीपी साहब से बात हुई थी, एसपी साहब से बात हुई, मैं एसपी साहब से स्पेशली इस मामले में मिल के भी आया। उन्होंने, डीजीपी साहब ने भी, एसपी साहब ने भी पूरा आश्वासन दिया था। और दोबारा फिर अगर ऐसा भाई गांव और पंचायत को जो अब महसूस हो रहा है, जिसमें मैं खुद शामिल हूँ, हमें लग रहा है कि भाई अब प्रशासन उस स्पीड से कार्रवाई नहीं कर रहा जिससे जो प्रशासन ने शुरू में मुस्तैदी दिखाई थी। तो इन चीज़ों पे भी प्रशासन आया हुआ है और बात करेंगे प्रशासन से क्या करें। आगे क्या